आज हम देखने जा रहे हैं टाटा नैनो 2012 का मॉडल है। उसमें चेक लाइट और मिस फायर का प्रॉब्लम आ रहा है, तो भाई ने मेरे पास गाड़ी लेके आया है। अभी देखेंगे, स्कैनर लगा के चेक लाइट ब्लिंक हो रही है। अभी चालू करके दिखाता हूँ। ये लाइट ब्लिंक हो रही है, ये लाइट। अभी देखेंगे इसको, स्कैनर लगा के दिखने वाले बुल ये लॉन्च का है। इसमें हम सर्च करेंगे। अभी व्हीकल सिलेक्शन में नैनो पेट्रोल, ये नैनो 2012 का है। इसका फॉल्ट कोड ट्रेड करेंगे, P0300 रैंडम मल्टीपल सिलेंडर मिसफायर डिटेक्टेड। ये हम क्लियर करके देखेंगे। फॉल्ट कोड इसका चेक लाइट तो गई है, लेकिन इसका प्लग कॉर्ड में प्रॉब्लम है। अभी प्लग कॉर्ड चेंज करके ट्रायल देखेंगे।